माता पार्वती जी ने पूछा, हे स्वामी, इस संसार में जो भी जीव आता है वो दुख भोगता है, लेकिन हे कैलाशपतिनाथ, मेरे मन में एक संशय पैदा हो रहा है कि इस संसार में जो जीव ज्यादा दुखी हैं उसको आप ज्यादा दुखी करते हैं, और जो इस संसार में सुखी है उसको आप सुख प्रदान करते हैं। क्या कारण है? मेरी बड़ी उत्कंठा है, अभिलाषा है, आप मेरे संशय को दूर कीजिए। भोलेनाथ शिव जी ने कहा, हे अर्धांगिनी पार्वती, इस प्रश्न के उत्तर के लिए हम दोनों को मृत्यु लोक में चलना पड़ेगा और सांसारिक पति पत्नी बनकर के भोग भोगना पड़ेगा। माता पार्वती और भोले शिव दोनों मृत्यु लोक में पधारे और किसी पीपल का पेड़ देख करके किसी गांव के समीप में आकर के कुटिया बनाई। भोले बाबा ने कहा, हे पार्वती, संध्या का समय हो रहा है, कुछ खान पान की व्यवस्था करते हैं। मैं गांव में जाता हूं, कुछ आहार की सामग्री लेकर के आता हूं, आप जंगल से लकड़ियां बीन करके लाओ और चूल्हे की व्यवस्था करो। भोले बाबा विचार करने लगे कि अब चूल्हे के लिए ईंटें थी। इधर उधर दृष्टि को फैलाने लगी, लेकिन कहीं पर भी ईंटें दिखाई नहीं दी। जिधर दृष्टि फैलाई माता पार्वती ने, उधर ही सुंदर सुंदर महल दिखाई दिए। कुछ समय के उपरांत जब दूर दृष्टि फैलाई, जर्जर मकान दिखाई दिया। माता पार्वती दौड़ी और उस जर्जर मकान से 4 ईंटें उठा के लाई, चूल्हा बनाया। भोले बाबा पधारे, भोजन की व्यवस्था की। भोले बाबा ने पूछा, हे पार्वती, आपने ये ईंटें कहां से मिली? कहने लगी, हे स्वामी, मैंने चारों दिशाओं में देखा, सुंदर सुंदर महल बने हुए थे, लेकिन दूर से देखा तो जर्जर मकान दिखाई दिया। उस जर्जर फूटे हुए मकान से मैंने 4 ईंटें लेकर के आई, तो चूल्हे का निर्माण किया। हे पार्वती, आपने उस जर्जर मकान से 4 ईंटें क्यों चुनी? इस सुंदर सुंदर मकान से भी तो लाने में समर्थ थी। हे स्वामी, सुंदर मकान से लाना उचित नहीं है, और जर्जर फूटा हुआ मकान है, उस मकान से मैंने उचित समझा। आपके प्रश्न का उत्तर यही है कि सब अपने अपने पूर्व जन्म के कर्म के अनुसार दुख और सुख भोगते हैं। जिसने जैसा कर्म किया है, उस कर्म के अनुसार इस जन्म में भी उसको दुख मिलता है, और जिसने अच्छा कर्म किया है उसको आने वाले जन्म में भी सुख मिलता है। इसलिए हर जीव अपने अपने कर्म के अनुसार दुख और सुख भोगते हैं। यही कर्म की प्रधानता है। आप सभी एक बार बोले, जय जय सिया राम, जय जय सिया राम, नमो पार्वती पथे, हर हर महादेव शंभो।